told your friend you're not okay, and tell me what. Hello ladies and gentlemen, welcome to my blog. What a beautiful nature, guys. Look like a Shillong. Hey ladies camel, don't feed on me, हाँ. काफ़ी तेज़ हवा मार रहा है हम लोग का यहाँ पे नदी किनारे, और ये है सुबनसिरी रिवर. What a picnic place, guys. Girlfriend or boyfriend not coming, otherwise giving fine 5,000 rupees only. Picnic place is also available here, guys. Come in and enjoy the place. यहाँ पर आप लोग आ सकते हैं पिकनिक पार्टी वार्टी खाने के लिए, कोई मना नहीं है. बट गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड नॉट कमिंग. कुछ दिन पहले बहुत पानी भरा हो गया था यहाँ पर, क्योंकि आप सभी को पता होगा असम में काफ़ी बारिश की वजह से पानी ज़्यादा हो गया था. कुछ दिन से अभी धूप दे रहे हैं तो पानी नीचे चला गया. और लॉट्स ऑफ कैमल स्लीपिंग नाउ. गाइस, वेलकम टू माय ऑर्गेनिक विलेज. ग्रीन, everything is green. And guys, don't forget to subscribe, and new video is coming this channel. ये पानी खेती का पूरा सीजन चल रहा है, इसके लिए पूरा हाल जुट के रखा है. किचर बनाया जाएगा और 1-2 महीना बाद पूरा ग्रीन हो जाएगा सब पहले का. दिस इज ए नॉट एप्पल, हाँ, दिस इज ए पॉइजन. इसको खाएगा 2 मिनट बाद खत्म. और guys, this is banana tree. My house has everything fruit available. Papaya, coconut and mango also available here.